अरे तुम समझते क्या हो अपने आप को? मैं कोई खिलौना हूं क्या? हाँ, अपनी जिद पूरी करने के चक्कर में तुमने मेरी जिंदगी खराब कर दी। मैंने कहा था ना तुमसे, मैंने कहा था ना तुमसे कि मुझे तुमसे शादी नहीं करनी है। फिर भी तुमने मेरे घर वालों को अपनी बातों में फंसाया, मुझे अपनी चाल में फंसाया तुमने, और धोखे से मुझसे शादी की तुमने। धोखे से? मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। मैं कभी भी किसी को धोखा नहीं देना चाहता था। तो जूही को तुमने अपनी बातों में क्यों फंसाया? मैंने जूही को अपनी बातों में नहीं फंसाया, बल्कि मैंने तो जूही को अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा सच बताया। और क्या है वो सच? बताओ। कि मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ। कोई खिलौना हो क्या? अपनी जिद पूरी करने के लिए तुमने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। मैंने कहा था ना तुमने, कहा था ना कि मुझे शादी नहीं करनी। फिर भी तुमने मुझे अपनी जान में फंसाया, मेरी फैमिली वालों को तुमने अपनी बातों में फंसाया, और धोखे से मुझसे शादी की। धोखे से? मैंने ऐसा नहीं किया। मैं कभी ऐसा कुछ करना चाहता ही नहीं था। अच्छा, तो जूही को तुमने अपनी बातों में क्यों फंसाया? मैंने जूही को अपनी बातों में नहीं फंसाया, बल्कि मैंने तो उसे अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा सच बताया था। क्या है वो सच? बताओ फिर। लेकिन मैं आपसे बहुत प्यार करता हूँ। चला। आप इससे मेरी गलती समझिए या बेवकूफ़ी, लेकिन मेरी वजह से आप इस जबरदस्ती के रिश्ते में फंस चुके हैं। लेकिन ये मेरा प्लान नहीं था। मैंने जूही को सब कुछ इसलिए बताया क्योंकि जूही शादी करके मेरे घर आने वाली थी। उसकी भी तो कई अरमान होंगे अपने ससुराल से, उसकी भी तो उम्मीदें होगी ना अपनी लाइफ पार्टनर से। तो सच जानने का हक उसका भी तो था। मुझे लगा सच जानने के बाद वो इस शादी को तोड़ देगी, लेकिन उसने कहा कि मैं बस इसको जैसा मैंने तो ये एक्सेप्ट कर लिया था कि मेरी तकदीर में सिर्फ आपकी यादें हैं, आप नहीं। मुझे सच में यही लग रहा था कि मेरी शादी जूही से हो रही है। मुझे नहीं पता था कि जूही अपनी शादी से ऐसे कहीं चली जाएगी। मैं झूठ नहीं बोल रहा तेजस्वी, मैं सच बोल रहा हूँ। मैंने सच में झूठ से भी ज्यादा बिकता नहीं। और शादी तय हो चुकी थी, सब कुछ तय हो चुका था, तो फिर भी तुमने झूठ से बात क्यों कही? ये सब बकवास करने की क्या जरूरत थी? हाँ, खुद ही रिश्ता मना कर देती। क्यों किया तुमने ये सब? जब शादी तय हो रही थी मुझे इतना तोड़ दो।